أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي جناب صدر معلم صاحب معلمہ صاحبہ مہمان خصوصی اور میرے ہر دل عزیز ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاد ہو مجھے اس پر ملال تھوڑی ہے دیش کا مستقبل سنوارنا آسان تھوڑی ہے استاد ہو مجھے اس پر ملال تھوڑی ہے دیش کا مستقبل سنوارنا آسان تھوڑی ہے بس استاد ہی فکر مند ہے سب کے عروج کے لیے یہاں کسی کو کسی کا خیال تھوڑی ہے آج مجھے بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے جیسا کہ میں آپ سب جانتے ہیں کہ ہم سب یوم اساتذہ مناتے ہیں استاد بادشاہ تو نہیں ہوتا استاد بادشاہ تو نہیں ہوتا مگر بادشاہ بناتا ہے اللہ تعالیٰ کا یہ بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں استاد جیسا انمول تحفہ دیا استاد ایک نہ تھکنے والی مشین کا نام ہے استاد کا تعلق پیغمبری سے ہے بلکہ ساری زندگی کا دار و مدار ہے خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جن کی زندگی میں اچھے استاد مل جاتے ہیں اپنے استاد کو اخراج و تحسین پیش کرنے کے لیے طلبہ ہر سال 5 ستمبر کو یوم اساتذہ مناتے ہیں اسی دن ہمارے صدر ڈاکٹر رادھا کرشنن 1888 میں پیدا ہوئے وہ ایک اچھے استاد تھے یوم اساتذہ استاد اور طالب کے درمیان خوشی منانے کا ایک موقع ہے ہمیں استاد کا تہے دل سے شکریہ ادا کرنا چاہیے اب میں ایک شعر پیش کرنا چاہتی ہوں استاد کی عظمت کو ترازو میں نہ تول استاد کی عظمت کو ترازو میں نہ تول استادی ہے ہر دور میں انمول رہا ہے آئیے اس جلسے کی شروعات قرآن پاک کی تلاوت سے ہوں گی قرآن سے محبت کرتے تو سب ہے قرآن سے محبت کرتے تو سب ہے لیکن نبھاتے وہ ہے جو اس کی تلاوت کرتے ہیں تو آئیے میں بلاتی ہوں جماعت ہفتم سے الفیض کو کہ وہ یہاں آئیں اور قرآن پاک کی تلاوت پیش کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یقل له کفوا احد جزاک اللہ ماشاء اللہ میں غم شبیر میں رو گیا میں عشق حیدر میں کھو گیا میں غم شبیر میں رو گیا میں عشق حیدر میں کھو گیا مجھے اپنی ذات کی اب کچھ خبر نہیں بس میں مصطفیٰ کا ہو گیا تو آئیے میں نعت پاک کے لیے جماعت دہم سے بلاتی ہوں عالم کو کہ وہ یہاں آئے اور اپنی نعت پاک پیش کرے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وہ نبیوں کے سردار پیارے نبی ہے امت کے غم خوار پیارے نبی وہ نبیوں کے سردار پیارے نبی ہے امت کے غم خوار پیارے نبی وہی سب کے پیارے ہے خیر الورا ہے کتنے ملنسار پیارے نبی وہی سب کے پیارے ہے خیر الورا ہے کتنے ملنسار پیارے نبی ہزاروں درود اور کروڑوں سلام جہانوں کے انوار پیارے نبی کہا رب نے یاسین و تاجہینے ہے وحادت کے شہکار پیارے نبی ملے اب کوثر تو بس تر نبی پلانے کے حقدار ہمارے نبی جو مشکل تدانشوروں کے لیے جو بتائے تو وہ اسرار پیارے نبی
شفاعت محمد کے حافظ ملے ہے امت کے غم خوار پیارے نبی وہ نبیوں کے سردار پیارے نبی ہے امت کے غم خوار پیارے نبی وہی سب کے پیارے ہے خیر الورا ہے کتنے ملنسار پیارے نبی. جزاک اللہ. ہماری درسگاہ میں جو استاد ہوتے ہیں حقیقت میں یہی قوم کی بنیاد ہوتے ہیں. تو آئیے میں بلاتی ہوں زین کو کہ وہ یہاں آئے اور اپنی اردو زبان میں تقریر پیش کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کا یہ بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں استاد جیسا انمول تحفہ دیا. استاد ایک نہ تھکنے والی مشین کا نام ہے. استاد اپنے شاگردوں کو دنیا کے سب سے اونچے مقام پر پہنچانے کی شخصیت کا نام ہے. استاد کا تعلق پیغمبری سے ہے جس پر تمام صفات کا ہی نہیں بلکہ ساری زندگی کا دار و مدار ہے. خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جن کی زندگی میں اچھے استاد میسر آ جاتے ہیں. وہ ایک طالب علم میں جس طرح کا رنگ بھرنا چاہے بھر دیتے ہیں. اپنے استاد کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے طلبہ ہر سال 5 ستمبر کو یوم استاذہ مناتے ہیں. اسی دن ہمارے صدر ڈاکٹر سروپلی رادھا کرشنن 1888 میں پیدا ہوئے تھے. وہ ایک اچھے استاد تھے. یوم استاذہ اور طلبہ کے درمیان خوشی منانے کا ایک ہی موقع ہے. ہمیں استاد کی تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہیے کیونکہ استاد کے بغیر ہم سب دنیا میں نامکمل ہے. اللہ تعالیٰ استاد کو بلند درجات سے نوازے. اور میں ایک اشعار پر اپنی تقریر ختم کرتا ہوں. کتنی محبتوں سے پہلا سبق پڑھایا میں کچھ نہ جانتا تھا سب کچھ مجھے سکھایا. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. میں بلاتی ہوں عرفات کو کہ وہ یہاں آئے اور اپنی انگریزی زبان میں تقریر پیش کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گڈ ایوننگ ایوری ون. مائی نیم از عرفات. فرسٹ آف آل آئی وش آل مائی ریسپیکٹڈ ٹیچر ہیپی ٹیچرس ڈے. ٹوڈے از 5th September اینڈ وی آر سیلیبریٹنگ ٹیچرس ڈے. ٹوڈے از دا برتھ اینیورسری آف ڈاکٹر رادھا کرشن. ہی واز اے گریٹ اسکالر an excellent teacher and second president of India. Teachers are the backbone of your society. They are our second parents. They help us to become a good human being. Teachers teach us good manner and make our future bright. They plant seeds of knowledge that grow forever. Teachers Day is a best way for students to express respect for their teachers. But remember, we should always respect our teacher. Thank you so much. اب میں بلاتی ہوں محتشم کو کہ وہ یہاں آئے اور اردو زبان میں تقریر پیش کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو کرتے ہیں ادب استاد کا وہ پاتے ہیں رفعت. جو ان سے بے ادب ہوتے ہیں وہ برباد ہوتے ہیں. دنیا میں سب رشتوں میں سے ایک بہترین رشتہ استاد کا ہے. استاد کا رشتہ ماں باپ کے برابر ہوتا ہے. استاد ماں باپ کے بعد زندگی کا اصل مقصد سکھاتے ہیں. استاد کے بغیر ترقی کی منزل نہیں پائی جا سکتی. استاد کی دی گئی سزا انسان کے لیے نعمت ہے. استاد وہ پھول ہے جو اپنی خوشبو سے معاشرے میں امن اور دوستی کا پیغام دیتے ہیں. اچھی منزل بغیر استاد کے حاصل نہیں ہوتی. استاد انسان کی روحانی تربیت کرتے ہیں. استاد ہی انسان کو جینے کا سلیقہ سکھاتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے استاد کی دل سے عزت کریں اور ان کی کہی ہوئی باتوں کو مانیں اور ان پر عمل کریں. جزاک. میں بلاتی ہوں 12th standard سے عائشہ قاسم کو کہ وہ یہاں آئیں اور ہمیں گائیڈ کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مائی نیم از عائشہ قاسم. آئی ایم ان 12th standard.
I am studying in Devgiri College, and previously I am in 10th standard. I do my best in my school. I study in New Urdu High School and do hard work for your this classes, because this is your first step to attend the good for your studies. You are coming to this platform. This is the first step for you. You become to good, do hard work and study for 6 or 7 hours. In the whole 24 hours I have, we have to do good for our parents, because they are depending on us. Because after we teach and acquiring knowledge, we will do fathers and mothers, क्योंकि वो अपने ऊपर डिपेंड होते हैं बाद में, जो वो अपने ऊपर पैसे खर्च करते हैं बाद में अपने को भी उनको आउटपुट देना पड़ता है, जितना वो अपने के ऊपर लगाते हैं तो अपना भी फर्ज बनता है कि उन्हें उतना दे। वो अपने से ये सब एक्वायर करते हैं, इसलिए वो अपने को यहाँ तक और इतने बड़ी कोचिंग में अपने को पढ़ाते हैं, इतनी सारी फीस पे करते हैं आपकी। आपको पता है वो कैसे पे करते हैं? नहीं पता है, वो भी अपने लिए हार्ड वर्क करते हैं। तो आज से आप भी प्रॉमिस कीजिए खुद से कि अपने पेरेंट्स के लिए आप पे उम्मीद बने, वो जो आपके ऊपर लगा रहे हैं तो आप उनको ज़्यादा आउटपुट दें। मैं जब 10th स्टैंडर्ड में थी तो मेरे पास बहुत कम टाइम था, क्योंकि मैं लॉकडाउन से एक साल बाद मैंने 10th स्टैंडर्ड की थी, और मेरे को बहुत हार्ड गया था क्योंकि मैं इंग्लिश स्कूल से थी, तो मैंने उर्दू स्कूल में एडमिशन लिया था बिकॉज आर इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स। तो मुझे थोड़ा हार्ड जा रहा था 10th स्टैंडर्ड मेरा, तो मेरे पास 24 आवर्स थे। मेरे टीचर्स ने कहा कि ये 24 आवर्स सिर्फ आपके लिए है, आप इसको कैसा डिवाइड करते हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपके पास 9th सब्जेक्ट है, तो आप उसको बताओ कि आप उसको कैसे डिवाइड करेंगे 24 आवर्स में। क्या 1.5 आवर भी एक सब्जेक्ट को दे तो आपके पास भी टाइम रिमेनिंग रहता है, आप रेस्ट ले, उसमें कुछ करें, आपकी इंजॉयमेंट थोड़ी सी, क्योंकि आपकी फर्स्ट लेवल है 10th स्टैंडर्ड, इससे ही आप लोग का शुरू होता है कि आप आगे कौन सी जर्नी करने वाले हो। तो डू हार्ड वर्क, हार्ड वर्क इज़ द की ऑफ सक्सेस। ये आप सब पढ़ते हो, आपने ये आयशा कोचिंग क्लासेस में एडमिशन लिया है, इट्स अ गुड कोचिंग क्लासेस। My sister Mamuna Kasim take admission in this coaching classes because you also coming in my field also. I am in commerce in Devgiri College. I think I will study in science, but after all I study on commerce. तो मैंने उसमें बहुत सारी चीज़ें देखी जो इसमें हम लोग को अच्छा बेनिफिट मिले, तो मैंने कॉमर्स में एडमिशन लिया है। आप लोग के पास भी यही ईयर है, आप लोग मोटिवेट करिए खुद को। आपके पास सिर्फ 5 months है, 9 सब्जेक्ट्स है, इतना बड़ा सिलेबस है, तो आप भी आपका हार्ड वर्क दीजिए। आपको जो ये टीचर्स टाइम दे रहे हैं तो उनको भी कुछ दीजिए। थैंक यू, और सॉरी मैंने आप लोग का इतना टाइम लिया। थैंक यू सो मच आयशा कासिम। बात करने का सलीका सबके हिस्से में कहाँ, बात करने का सलीका सबके हिस्से में कहाँ, कुछ अलग अंदाज़ है इस शख्स की तकरीर का। अब मैं बुलाती हूँ हमारी रहनुमाई के लिए शकील सर को कि वो यहाँ आए और हमारी रहनुमाई करें। अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतने अशायर और नाच सब पढ़ी, ठीक है, टीचर्स के लिए। और मुझे ये समझा कि आप मैं के सामने खड़े रहूं और कुछ कह सको आपके मुस्तकबिल के बारे में। मैं एक दो चीज़ें बताना चाहूँगा। ये जो बच्चियाँ हैं अभी, जैसा आप जिसने एंकरिंग किया है मेमुना और उनकी बड़ी बहन आयशा, उनके जो वालिद साहब थे कासिम, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, अभी इस दुनिया में नहीं है वो, तो वो हमारे स्कूल में सीनियर थे वो, और उनके जो चाचा थे मतलब इदरीस, वो भी हमारे सीनियर थे मतलब स्कूल में वो। तो इनसे मेरे को मतलब ज़्यादा मतलब इनसे इनको पता नहीं शायद,
दोनों को, लेकिन मैं मतलब हमारे सीनियर थे तो हमारा मतलब मिलना जुलना रहता था, मतलब वो तो हमारी मुलाकात हुआ करती थी मतलब, तो ये उन्हीं के बच्चे हैं माशाल्लाह। और अभी आज स्टैंड कर रहे हैं मतलब, ये देखो उनके वालिद साहब नहीं है लेकिन फिर भी वो स्टडी कर रहे हैं हार्ड, कुछ ना कुछ अपने पैरों पे खड़े होने की कोशिश कर रही है, ठीक है। लेकिन आपके केस पे तो है नहीं ना ऐसा कुछ, तो आप देखो आपके पेरेंट्स है अभी, हयात है अभी, तो उसका आप फ़ायदा उठाना मतलब कि है हमारे पेरेंट्स। ऐसे बहुत सारे बच्चे जो जिसके माँ बाप नहीं होते फिर भी वो परेशान होके होते नहीं मतलब, वो स्टडी करते हो अपने पैरों पे वो खड़े होते हैं, है ना। तो आपको भी सोचना चाहिए कि ये जो 10th स्टैंडर्ड है आपका, ये जो चीज़ है, ये जो पेरेंट्स हो, जैसा आयशा ने बताया कि पेरेंट्स जो लगाते हैं पैसा, है ना, तो क्यों लगाते हैं मतलब, उसकी एक वजह होना चाहिए ना, ताकि आपका क्या हो मुस्तकबिल अच्छा हो सके, है ना। पढ़े की क्या अहमियत है बताओ मेरे को, आप कोई अच्छी किताब लो पढ़ो, अच्छे इंसान बन जाते हैं ना। तो अच्छे इंसान के साथ साथ हमें डिग्री चाहिए, जो डिग्री की वैल्यू होती है मार्केट में, विदाउट डिग्री कोई पूछता नहीं आपको, याद रखो। आप कहोगे कि मैं बहुत ज़हीन हूँ लेकिन 10वीं पास ही, आप जाओ MPSC UPSC एग्ज़ाम देने को, क्या बोलेंगे आपको, नहीं दे सकते आप। तो उसके लिए क्या ज़रूरी है, ग्रेजुएशन ज़रूरी है ना। तो मैं तो मतलब अभी जो इस मूड में हूँ मैं, क्योंकि मेरा डेली लिख से देता हूँ, मैं डेली मोटिवेट करता हूँ, तो एज इफ नो आई डोंट हैव एनी वर्ड्स टू एक्सप्लेन यू नो। सो इंशाल्लाह इवन दो आई हैवंट प्रिपेयर फॉर दिस केस यू नो, जस्ट वी स्टार्टेड, वी थिंकिंग दैट वी हैव प्लान एक्चुअली यू नो दैट वी स्टार्टेड दिस टीचर्स डे, अदरवाइज दिस टीचर डे वुड हैव कैंसल, करेक्ट। हम कैंसिल करने वाले थे ना इसको, देख रहे थे कि अब दो तीन है तो चलो कैंसिल कर देंगे। सो हमने इसको कैसा भी करके अर्जेंट में इसमें स्टार्ट किया, चलो कम टाइम में। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं आपका ज़्यादा वक्त लूँगा नहीं, ठीक है, वरना वो मेरी बात सुन सुन के बच्चे बोर हो जाते, क्या है सर वही बात रिपीट करते, वही रिपीट करते, ठीक है। ऐसी देखो अब मेरा जो सब्जेक्ट है वो इंग्लिश है, ठीक है। आई टीच इंग्लिश डेली टू माय स्टूडेंट्स, ओके। उन्हें ग्रामर बताता हूँ मैं और साथ साथ मोटिवेट भी करता हूँ। तो मेरा मकसद ये होता है कि जब बच्चा जो मेरा शागिर्द है, स्टूडेंट है, वो जब यहाँ से जाए तो एटलीस्ट वो पैरों पे खड़े हो, ये मेरा मकसद होता है। मतलब मैं ये नहीं देखना चाहता कि जो स्टूडेंट यहाँ से फारिग हुआ और कुछ नहीं कर रहा हो, तो मुझे उस चीज़ का दुख होता है कि यार मैं कुछ नहीं कर पाया उन लोग के लिए, समझ रहे बात को। तो मैं चाहता हूँ कि जो यहाँ से फारिग हो रहा है, भले आप 10 साल नहीं मिले मुझे, 1 साल के लिए मिल रहे मुझे आप 10th स्टैंडर्ड की, लेकिन इतने नॉलेज यहाँ से लेके जाओ आप, क्योंकि यहाँ पे इस क्लास में अगर आप देखोगे ना, जितने टीचर्स पढ़ा रहे हैं आपको वो सारे मास्टर लेवल हो, ठीक है। कोई भी ऐसा बैचलर मिलेगा नहीं आपको, सारे कौन है, मास्टर लेवल है। मतलब हम लोग अगर चाहे ना तो हमारी क्वालिफिकेशन मास्टर लेवल की है, मतलब हम इंजीनियरिंग स्टूडेंट को पढ़ा सकते हैं हम लोग, किसको, ग्रेजुएशन इंजीनियरिंग लेवल की हम लोग स्टार्ट हैं मतलब, लेकिन हम पढ़ा किसे रहे, 10th स्टैंडर्ड को, मतलब इतना हाई लेवल है हम लोग का, और हम पढ़ा रहे बच्चों को जो कि 10th 8th स्टैंडर्ड का, क्यों पढ़ा रहे, कुछ तो रीज़न होगा ना उसके पीछे, ताकि उनका बेस बन पाए, क्या बन पाए। अदरवाइज हम लोग अगर चाहे तो स्टार्ट कर सकते क्लास MPSC UPSC की हाई लेवल की, ग्रेजुएशन की, लेकिन हम लोग ने बेसिक में आए मतलब, नहीं इनका बेस बनेगा तो ये आगे, क्योंकि अगर आप देखोगे ना तो बहुत सारे बच्चे जो आगे बढ़ पा रहे हैं, जैसा हमने उस दिन मुस्तफ़ा का रखे थे इंटरव्यू, देखा ना आपने, तो मुस्तफ़ा का क्या था मतलब प्लस पॉइंट कि उसका बेसिक बहुत स्ट्रांग था, उसका जो आप अभी सीख रहे हो ना उसने, वो मतलब वो 10 में ऐसा नहीं था मतलब, जैसे आप समझ रहे हो कि यार वो एकदम मतलब उसका बेसिक स्ट्रांग था उसका, इसलिए वो नीट क्रैक कर पाया फर्स्ट में। जब आप पेपर दोगे नीट का, तब पता चलेगा कि यार ये फर्स्ट क्या थर्ड में पैटर्न से मुश्किल है देना, पहली बात तो पूरा किस में आता है वो CBSE पैटर्न, NCERT बेस्ड होता ना वो, आप क्या पढ़ रहे हो CBSE, सॉरी स्टेट बोर्ड पढ़ रहे हो आप, स्टेट बोर्ड को कन्वर्ट करने को CBSE को काफ़ी टाइम लगता है, इतना अंडरस्टैंडिंग होना पेपर फिजिक्स केमिस्ट्री बायो मुश्किल जाता। तो मेरा ये बोलना है कि आप सिर्फ एक ही काम करो बस, जब घर जाओगे ना यहाँ से मोबाइल छोड़ देना, मोबाइल अगर आपको चाहते हैं कि लाइफ में कुछ बन पाए, मोबाइल आपको दुश्मन है, याद रखो आपको दुश्मन है, आपके पेरेंट्स बोलते होंगे, दोस्त बोलते होंगे, अब आके बाहर टाइम पास करते होंगे, आप ये समझो कि आज का जो मतलब 150 डेज बचे हमारे पास, इसमें हमें मोबाइल को हाथ तक लगाएंगे। अगर मोबाइल यूज़ करना ही है अर्जेंसी, तो एक ऐसा फ़ोन लो जिसमें स्मार्टफोन ना हो, सिर्फ कॉलिंग कर सके आप, यकीन मानो आप मेरी बात मानोगे ना, अगर फ़ोन को दूर रख दोगे आप, आपकी लाइफ में सक्सेस मिलेगी मिलेगी, क्योंकि रील्स देखने में मोबाइल देखने में आपके घंटों चले जाते, वो देखने के बाद जहन हमारा बोझल होता, माइंड देख देख के सुन सुन के, वो रील देख रहे वो देख देख के, पढ़ते पढ़ेंगे तो दिमाग नहीं चलेगा आपका, गारंटी बोल रहा हूँ।
तो फ़ोन से बहुत दूर चले जाओ, समझो दुश्मन है हमारा। और आज की डेट में हर 10th स्टैंडर्ड पर देखता हूँ मैं स्मार्टफोन है, घर में तो बाहर देखते बैठता हूँ, चलते रहता है उसका टाइम कहाँ जा रहा, किधर नमाजी हो रही है, तिलावत हो रही कि नहीं, कुछ परवाह नहीं, बस वक्त कट गया। एक चीज़ याद रखो ज़िंदगी में, पैसा आता जाता रहता, पैसा हमेशा क्या है एक जैसा रहता नहीं। आज पैसा नहीं है कल आएगा, अगर है तो ख़त्म होगा, नहीं है तो आ जाएगा, लेकिन जो वक्त है वक्त वापस नहीं आता। और ये वक्त सबके साथ एक जैसा ही है, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल पैसा, अगर ये बंदे के पास पैसा है अगर बहुत सारा, तो हो सकता है कि बंदे के पास पैसा नहीं है उतना सारा, है ना, होता ना ऐसा, सबका जैसा पैसा रहता क्या नहीं, लेकिन सबका वक्त चल रहा है एक जैसा। अगर आप इससे पूछोगे टाइम क्या हो रहा, तो बताएगा यार अभी तो 8:25 हो रहे, उससे पूछोगे तो क्या बताएगा वो 8:25। सबका वक्त क्या चल रहा है एक जैसा, कोई बोलेगा नहीं यार मेरा वक्त बहुत है अभी, या मेरा बहुत कम वक्त है, सब क्या बोलेंगे नहीं 8:25 हो रहे, सबका कॉमन है, मतलब कॉन्स्टेंट है वो। तो वक्त का तुम फ़ायदा उठाना सीखो। अभी मैं फॉर एग्ज़ाम्पल अपने बारे में कहूँगा कि मैं भी यहाँ से तालीम कर चुका हूँ, यहाँ रह चुका हूँ, ठीक है, रह रहा हूँ यहाँ पर भी ये एरिए में। तो मैंने एक चीज़ देखा कि जब मैं आपकी उम्र का था तो मुझे एक बात समझ में आ गई थी, उस टाइम ही मुझे समझ में आ गया था बात कि मुझे करना क्या है और कहाँ पे टाइम वेस्ट हो रहा है, वो मुझे नहीं करना है। मैं समझ गया था 10th स्टैंडर्ड समझ गया था मैं कि मुझे करना क्या है, मेरा एम क्या है और कहाँ पे टाइम वेस्ट हो रहा है। मैं उसी की चीज़ को पकड़ा, 11th 12th किया, डिग्री किया MIT कॉलेज से इंजीनियरिंग की, फिर बाद में मास्टर डिग्री किया, जॉब किया, अभी क्लासेस प्लस जॉब। अगर मैं वो समय जिस वक्त मैं 10th स्टैंडर्ड में था, अगर मुझे समझ में नहीं आता था ऐसा कि क्या है, तो आज मैं यहाँ स्टैंड नहीं किया होता, समझ रहे बात, व्हाट आई एम सेइंग, कि मैं समझ गया था कि एक ही चीज़ है जो अपने हाथ में हो, वो क्या है, वो वक्त। आप वक्त को ऐसा मत समझो वक्त आ जाएगा, आज की जो आप उम्र 15 साल है आपकी, ये दिसंबर जब जनवरी आएगा तो 15 साल रहेंगे नहीं आप, वो वापस नहीं आएंगी उम्र वो। तो अगर बाहर आप टाइम लग रहा है कि 10-11 बज रहे बाहर घूम के राउंड मार के आएंगे आप फिरेंगे, तो आप गलती ही हो। जैसे कुछ ना कुछ करते जाओ, कुछ ना पढ़ते जाओ, टाइम को बिल्कुल वेस्ट मत करो। जितने लोग दिख रहे हैं आपको, जितने जो मेहनत कर रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं, तो दो चीज़ें कर रहे हो, एक तो उनमें मजबूरी आई वाली, वक्त आया उनके पे, मतलब पैसा नहीं है तो मजबूरी कर रहे हो, जो ग्रास रूट पे काम कर रहे हैं मतलब जो, हाँ। दूसरा ये कि उनकी ज़िंदगी में उन्होंने टाइम वेस्ट कर दिए, क्या कर दिए, टाइम वेस्ट कर दिए। दो चीज़ें काम करता है इंसान, या तो यार वक्त आ गया, मेरे पास गरीबी है, पैसा नहीं है तो मेरे को काम करना पड़ रहा, दूसरा ये मसला गया कि उसने उस वक्त पढ़ना चाहिए था, कुछ हुनर हासिल करना चाहिए था, उस टाइम उसने टाइम पास किया था, तो ज़िंदगी भर क्या कर रहा है वो, मेहनत कर रहे हो। तो मैं चाहता हूँ कि आप काबिल बनो ज़िंदगी में, क्योंकि आप जब यहाँ से जाओगे 10th स्टैंडर्ड से वापस यहाँ दोबारा देखोगे नहीं, कितनी बैचेस चलेगी हमारे 10, आज हमारे जो 2023 चल रहा है, ये टोटल हमने 10 साल ख़त्म कर दिया हमारे क्लासेस को। हमने क्लास स्टार्ट किए थे 2013 में, जब आप कौन सी क्लास में थे, पहली में दूसरी में होंगे ना, आप 10वीं में आ गए तो KG में होंगे शायद। तो जब आप KG में थे जब हमने क्लास स्टार्ट की है 2013 में, आज क्या चल रहा है 2023, मतलब 10 साल में हमने कितने बच्चे यहाँ से पढ़ के निकले जो किधर किधर कहाँ है, लेकिन वो कभी मिलने आते कभी बात लिखे, ऐसा नहीं बैच बनता उनका, वक्त निकल गया उनका, कोई जॉब कर रहा है, कोई कहाँ कहाँ है, लेकिन जैसे आप बैठे ना आज, ये सब लोग बैठे ऐसे इधर बैठे, ये वक्त वापस नहीं आने वाला। तो यहाँ से दो चीज़ सीख के जाओ इस लेक्चर से मेरे, क्या एक दिमाग में मुझे करना क्या है, मेडिकल इंजीनियरिंग लॉ डॉक्टरेट, सेकेंड मेरे को टाइम पास नहीं करना है और फ़ोन को मेरे को हाथ नहीं लगाना है, दुश्मन है मेरा, इतना समझो बस आप। लेकिन ये बात समझ में अगर नहीं आती आपको, आप इन्जॉय करते हो चीज़ को लेके, फ़ोन को लेके, ठीक है, यकीन मानो यूज़लेस। अब एक और चीज़ बताऊंगा मैं इसको, जो मुस्तफ़ा का जो आप लेक्चर सुना, तो उसने बताया था कि मैं YouTube से पढ़ा था, मैंने कैसे पढ़ा उसने बताया था, उसने जो नेट का फर्स्ट अटैम्प्ट में उसने क्रैक किया था, तो उससे बताया कि मैंने YouTube से पढ़ता था मतलब। तो देखो उसकी ज़हनत देखो उसकी, उसने फ़ोन का इस्तेमाल कैसा किया, उसके पेरेंट्स ने उसे बोला नहीं फ़ोन यूज़ मत करो, उसे फ़ोन का इस्तेमाल करा लेकिन अपने को आगे बढ़ाने के लिए किया। अगर आप ऐसा करते आप फ़ोन का इस्तेमाल कर रहे, फ़ोन है आपके पास स्मार्टफोन, लेकिन आप चाह रहे कि नहीं मैं नीट कैसे क्रैक करता देखते रहो, मैं फिजिक्स के प्रॉब्लम सॉल्व करूँ उसमें से, मैं केमिस्ट्री, तो वो फ़ोन कैसा कोई चीज़ नहीं, फिर पूरी दुनिया है उसमें। लेकिन अगर उसका गलत इस्तेमाल हो रहा है, मतलब आप नाच गाने म्यूज़िक में जा रहे हैं, आप उस पर टाइम वेस्ट कर रहे हैं आप, तो ज़ीरो। उसका इस्तेमाल कैसे करना है आपको,
देखो कंसेप्ट समझने के लिए ग्रामर में देखो यूट्यूब चैनल पे, इवन तो हमारा खुद चैनल है आयशा कोचिंग क्लासेस का, मैं उसमें अपडेट करता हूँ ग्रामर, है ना। तो आप उस चीज़ का फ़ायदा उठाओ उसको, क्योंकि अल्लाह ने अपने को सलाह दे दी है हर चीज़ से फ़ायदा उठाने की सलाह दे दी है हमें। हम पानी पीते तो देख के पीते ना पानी, क्या कोई पानी पी लेते हम लोग, पानी रखा है बस पी लिया, ऐसा रहता नहीं ना। घर पे भी आप जाओगे तो देखोगे यार कि पानी पीने का कौन सा पूछते आप, कोई मेहमान भी आते पीने का पानी कौन सा है, जबकि पानी सब पे रखा है लेकिन आपका पीने का पानी अलग उसमें रहता है, सही है ना। क्यों ऐसा, क्यों आपको मालूम है कि पीने का पानी है इसके अलग पोजिशन है, बाकी वो दूसरा कुछ भरा है वो यूज़ रोज़ भर रहे के लिए, लेकिन पानी तो दोनों किस्म में की है लेकिन पीने का पानी अलग जगह रहता। वैसे फ़ोन है, फ़ोन का इस्तेमाल भी आप सही तरीके से इस्तेमाल करो उसका, तो आपके लिए बहुत, आपको मैं बोलता हूँ ना 12th में कभी गए आप क्लास की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको इंशाल्लाह। नीट क्रैक करना है अगर आपको तो कोई क्लास ज्वाइन कर लो यूट्यूब पे, ठीक है, जो फ्री में आपको लगता है कि लाखों रुपये जा रही फ्री में, आप उसको फॉलो करो आप, क्योंकि हमारे सामने एग्जाम्पल दिया मुस्तफ़ा ने, यूट्यूब से पढ़ाई करता था, लेकिन उसका सही इस्तेमाल होना चाहिए। और ऐसा भी है कि यहाँ पे एक बात ये भी आती है कि कोई कोई बच्चों को पेरेंट्स की ज़रूरत मतलब उस्ताद की ज़रूरत नहीं होती है तो यूट्यूब चलेगा, लेकिन किस किसको क्या होता है उनको एक पर्सनल एक बंदा चाहिए गाइड करने के लिए, वो पढ़ सकते नहीं है, मतलब जैसे बहुत सारे कोर्सेस है मोबाइल में यूट्यूब पे, लेकिन सबकी बस की बात नहीं हो कि रोज़ एक घंटा बैठना हो, है ना। एक दिन भूल जाएंगे आप, दो दिन भूल जाएंगे, सबकी बस की बात नहीं है, लेकिन क्लासेस रहती है नहीं हमको जाना तो जाना ही है, सर फ़ोन कर देंगे या पेरेंट्स बोलेंगे जाओ क्लास में जाओ, लेकिन बहुत कम बच्चों को रहता है कि नहीं यार वो मोबाइल है मैं रोज़ एक घंटा इस्तेमाल करूँगा, देखूँगा क्या चढ़ा फिजिक्स में केमिस्ट्री में बायोलॉजी में, उसका फ़ायदा उठाएगा वो। तो इतना मुझे कहना था बस कि फ़ोन का सही इस्तेमाल करो, वक्त का सही इस्तेमाल करो, और ये जहन डालो कि मुझे करना क्या है यहाँ से निकल के, ठीक है। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और मैं ये तकरीर ख़त्म करता हूँ, अल्लाह हाफिज़। बहुत बहुत जज़ाकअल्लाह सर। अब मैं इस जलसे का अख्तिताम के लिए एक शेर कहती हूँ। हुआ है आपके दम से मन आबाद हमारा, हुआ है आपके दम से मन आबाद हमारा, उस्तादों का उस्ताद है उस्ताद हमारा। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा। आयशा कोचिंग क्लासेस।